इसको सर्विस में कितना टाइम, मतलब सर्विस में भेजते हुए कितना पैसा लगता है? तो बोली 3.5 लाख रुपया। तो बोला हर महीने सर्विस में जाती 3.5 लाख रुपए लगता है। अब कई लोग कहते हैं कि यार मैं 2,000 रुपए महीने का क्यों प्रोडक्ट खाऊं, क्योंकि उसको मालूम है कि मेरे तो सेकंड हैंड मारुति 800 है, वो वहां पे 800 रुपए में सर्विस हो जाती है, ये 3.5 लाख रुपए में सर्विस होती है। तो आपकी बॉडी कैसी है आप डिसाइड करिए भाई। आपकी बॉडी को BMW बनाना चाहते हैं, फरारी बनाना चाहते हैं, या साइकिल ही रखना चाहते हैं, या मोटरसाइकिल में भी बिल्कुल थर्ड क्लास मोटरसाइकिल रखना चाहते हैं, इट इज अप टू यू। मैं तो अपनी बॉडी को फरारी समझता हूँ साहब, मैं तो अपनी बॉडी को फरारी, क्योंकि मुझे मालूम है साला मैं जब तक जिंदा रहना नोट खाता रहूंगा।